क्या आप लोगों ने नोटिस किया जब हम लोग छींक रहे होते हैं उस टाइम हमारी आंखें बंद हो जाती है? अगर आप लोगों ने नोटिस किया है और उसके लिए अगर आप लोग ये वीडियो देखने आए हैं तो आप लोग बिल्कुल सही जगह आए हैं। तो मैं बता रही हूँ कि छींकना जो है हमारा वो एक ऑटोनॉमस रिफ्लेक्स में आता है। जो ऐसा रिफ्लेक्स होता है ये जो हमारे कंट्रोल में बिल्कुल भी नहीं होता है कि हम लोग अगर सोच रहे हैं कि हम लोग आंखें खोल करके छींके या फिर आंख बंद करके छींके, ये ऐसा नहीं होता। स्नीजिंग एक ऑटोनॉमस रिफ्लेक्स है जो हमारे कंट्रोल में बिल्कुल भी नहीं है। और अगर आप लोगों को ये बात नहीं मालूम था तो आप लोग एक बार ट्राई करके कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि किसने किसने आँख खोल करके छींका है। थैंक यू।